ओह वाव! ये क्या? ये तो पैरट है। ये तो घर के ऊपर बैठा है। ओ नो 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 नो! यहाँ देखो ये क्या है? जमीन के नीचे। ओ ये देखो बेबी। ओ ये पैरट। ओ नो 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 नो! ये बेबी के पापा हैं। वाव! ये बेबी का घर। ओ नो नो नो! जमीन के नीचे तुमने क्या गाड़ दिया बेबी? ओहो! बताओ हमको ये क्या है? वाव! वेरी नाइस। ओहो यहाँ देखो हेलीकॉप्टर। वाह ये देखो हेलीकॉप्टर। ये है कार। ओ ये है पुलिस की कार। वाह वेरी नाइस। बच्चों फटाफट से जाके वीडियो को लाइक कर दो, चैनल कर दो सब्सक्राइब। ये देखो ट्रैक्टर। ओ जेसीबी। वाह लगता है ये हमारी हेल्प करेगा। ओ चलो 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 इससे हेल्प लेते हैं और इससे करते हैं खुदाई का काम। वाह वेरी नाइस। ओहो चलो चलो हमारी खुदाई तो स्टार्ट होगी अब। वाह ये ट्रैक्टर है। ओ नो नो! चलो चलो इसको लगा लेते हैं यहाँ पे। इसमें हम सारे सामान को लोड करेंगे। ये है बेबी का खजाना। वाह वेरी नाइस। चलो चलो जेसीबी तुम करो खुदाई को स्टार्ट। वाह ये देखो जेसीबी ने अपना बकेट निकाल लिया है। वाह वेरी नाइस। ओहो चलो चलो धीरे से खोदना। ओ देखो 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 ये सारा सामान हम जेसीबी की हेल्प से खोदेंगे। वाह वेरी नाइस। ओह वाह ये देखो क्या निकला है। ये है बतख। वाह चलो इसको इस पे लोड कर देते हैं। वाह वेरी नाइस। ओहो जेसीबी चलो चलो इसको भी खोदो। ओनो यहाँ तो और भी सामान है। ये देखो दूसरा बतख। वाह ये बतख तुम जमीन के नीचे क्या कर रहे थे? चलो यहाँ पे लोड हो जाओ। बच्चों जब तक हम करते सामान की खुदाई तब तक कर दो वीडियो को लाइक और चैनल कर दो सब्सक्राइब। ओ वाह ये देखो येलो कलर की कार। वाह ये तो सुपर कार लग रही है। वाह वेरी नाइस। ओहो बेबी क्या ये कार तुम्हारी है? वाह इसको मैं रख लेता हूँ यहाँ पे। ओ वाह वेरी नाइस। ओहो चलो चलो और भी सारा सामान है यहाँ। वाह चलो इसकी खुदाई कर लेंगे जेसीबी की हेल्प से। वाह देखो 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 एक और कार निकली है। वाह ये तो ब्लू कलर की कार है। वाह वेरी नाइस। ये बेबी ये भी तुम्हारी कार है क्या? चलो चलो इसको लोड कर लेता हूँ। नो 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 ये नीचे गिर गई। चलो चलो इसको ऊपर रख लेंगे। वाह देखो देखो यहाँ पे हमारा ट्रैक्टर तो भर चुका है। ये कितना सामान निकाल दिया यहाँ से। उन्होंने यहाँ और भी सामान है। वाह ये देखो देखो ये क्या है? वाह ये क्या निकला है? ओहो ये तो बेबी की चेयर लग रही है। छोटे बेबी की चेयर। वाह ये देखो बेबी की चेयर। चलो चलो इसको भी लोड कर लेते हैं। वाह आज तो हमें बहुत सारा खजाना मिल गया है जेसीबी की हेल्प से। वाह देखो यहाँ पे खुदाई और करनी पड़ेगी। चलो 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 यहाँ पे और भी सामान निकल सकता है। ओ वाह और भी कुछ है। देखो देखो यहाँ पे। ओह वाह ये क्या है? ओ एक और चेयर। वाह ये छोटे बेबी की चेयर दो दो। वाह बेबी तब तुम छोटे थे तो ये चेयर तुम्हारी थी। चलो इसको भी हम लेके जाते हैं। वाह ओ यहाँ पे क्या है? ओ ये बेबी का खिलौना। ओ वाह ये देखो बेबी का खिलौना है। ये तो क्रेन है। वाह छोटी सी क्रेन। वाह चलो तुमको भी डंपर में लोड कर लिया हमने। वाह बेबी तुम्हारा डंपर हो चुका है लोड। बताओ बताओ इसको कहाँ ले जाना है? चलो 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 ये जेसीबी की हेल्प से हमने डंपर को भर लिया है बच्चों। वाह चलो सबसे पहले इस जेसीबी को लगा देते हैं साइड में ठिकाने। वाह चलो तुम पीछे यहाँ पे बैक में लग जाओ जेसीबी। वाह थैंक यू जेसीबी। चलो अब है इस ट्रैक्टर की बारी। इसको लेके जाते हैं। चलो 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 इस खजाने को मार्केट में ले जाते हैं। वहां पे इसको हम बेच देंगे और बहुत सारे पैसे कमा लेंगे। वाह चलो इस खजाने को लेके जा रहा है हमारा ये ट्रैक्टर। वाह वेरी नाइस तुम बहुत अच्छे हो। वाह ओ नो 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 ये देखो टैंक। वाह ये आर्मी का टैंक। ओ नो नो ये देखो फायर कार। ओ यहाँ पीछे क्या है? ये तो ट्रक लग रहा है। वाह इतने सारे व्हीकल्स। चलो अब वहां बेबी के पास चलते हैं। ये देखो बेबी और बेबी के पापा। ओ यहाँ जेसीबी है। चलो पहले हम एक काम करते हैं इस जेसीबी को रास्ते से हटा देते हैं। चलो जेसीबी जाओ तुम गैराज में जाओ। तुम वहां पे कराओ अपनी सर्विसिंग। तुमने बहुत काम किया है आज। वाह ये हमारी जेसीबी गैराज में को जाते हुए। जाओ जाओ तुम मार्केट में गैराज में जाओ अपना काम कराओ। वाह ओ अब हमारा बेबी बच गया है यहाँ। नो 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 चलो इसको लेने के लिए डंपर लेके आते हैं। ये है डंपर। वाह चलो बेबी का डंपर तो आ गया
क्या है? बाहुबली डम्पर। वाह, ये देखो बाहुबली डम्पर है। ओह, ये बेबी को लेने के लिए आया, ये बेबी है। चलो बेबी, इस डंपर में बैठो, तुमको हम लेके जाते हैं तुम्हारे खिलौनों के पास। तुम यहीं पे रहना बेबी के पापा। वाह, चलो इसको लेके जाते हैं। चलो डंपर चलो, बेबी के खिलौने हैं वहां पे, नहीं तो उनको बेच देगा। इससे अच्छा तो हम बेबी को ही उन खिलौनों को दे देते हैं। चलो बेबी, तुम हो जाओ खुश, तुम चले जाओ यहाँ से।